हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपराजिता पौधे के आयुर्वेदिक गुण के बारे में जानेंगे। पहले हम अपराजिता फूल के बारे में बात करेंगे। अपराजिता फूल को इंग्लिश में बटरफ्लाई पी कहते हैं। उसके दो कलर ज़्यादातर देखने को मिलते हैं, जैसे सफ़ेद और गाढ़ नीला रंग। हमारे हिंदू धर्म के मान्यता के अनुसार शिव जी और विष्णु जी को गाढ़ नीले रंग का अपराजिता फूल बेहद पसंद है। तो फिर हम चलते हैं अपराजिता फूल से बने हर्बल टी के बारे में जानते हैं। उसे ब्लू टी भी कही जाती है। तो फिर हम जब फूल को तोड़ लेते हैं तो वो पूजा होने के बाद फेंक देते हैं। अगर हम जो अपराजिता फूल को तोड़ते हैं उसको ना फेंक कर सुखा कर रख दें तो हम उसे हर्बल टी के रूप में पी सकते हैं। तो फिर मैं क्या करती हूँ, हमारे घर बगीचे में जो फूल हैं मैं उसको फेंकती नहीं हूँ, तोड़कर उसे सुखा कर रख देती हूँ हर्बल चाय के रूप में पीने के लिए। मुझे वो हर्बल टी बहुत अच्छी लगती है। आप पीकर देखना और आपको कैसी लगती है मुझे कमेंट में बताना। फिर शुरू करते हैं हम अपने हर्बल चाय की रेसिपी। 1 कप गर्म पानी लीजिए, उसको उबालिए। फिर उसमें 4-5 अपराजिता के फूल डालिए। अगर सूखे फूल हों तो बहुत अच्छे है। फिर उस पानी को 5 मिनट उबाल कर छान लीजिए। उसके बाद देखना उस पानी का रंग नीला हो गया होगा। फिर उस पानी में थोड़ा नींबू निचोड़िए। तो मज़ेदार की बात यह है कि आप नींबू निचोड़ने के बाद वो पानी नीला से पर्पल कलर या बैंगनी कलर की हो जाती है। तो आपने सुना होगा जैसे कि नमक में नींबू निचोड़ने से वो नीला हो जाता है। हमने उसका रीज़न जाना है कि उसमें आयोडीन होती है, इसलिए जब हम नमक में नींबू निचोड़ते हैं तो वो नीला हो जाती है। उसी तरह से अपराजिता फूल नीला है, उसमें भी नींबू निचोड़ने से वो